इंडिगो एयरलाइन। नाइस। मैं थाईलैंड के अंदर एंट्री कर चुका हूँ। मेरे को इमिग्रेशन के अंदर कुछ भी नहीं पूछा थाईलैंड वालों ने। पासपोर्ट, बोर्डिंग पास ओनली। मैं थाईलैंड के अंदर एंट्री कर चुका हूँ। थाईलैंड की इमिग्रेशन भी अब काफ़ी बेटर हो जा रही है, लेकिन वीज़ा प्रोसेसिंग मैंने स्टीगर वीज़ा लिया था, लेकिन स्टीगर वीज़ा के अंदर 8 लोगों के अवॉइड आए थे। अवॉइड उन्होंने स्टीकर लगा के अवॉइड लगा दिया था, लेकिन मेरा उन्होंने पहले मैं ऑनरेबल गया हुआ था, इस करके उन्होंने मेरे को स्टीकर वीज़ा दे दिया था। मैं आपको दिखाऊँगा अगली वीडियो में जिस पे अवॉइड लगे हुए थे लड़कों की। पहली बार हुआ कि थाईलैंड में मेरे से कुछ भी ना पूछा गया हो। तो पिछली बार तो मेरे को 2014 में काफ़ी डिफ़िकल्टी आई थी। ऑनरेबल वीज़ा लिया था मैंने और मेरे साथ के 800 बहुत हो गए थे, लेकिन इस बार उन्होंने मेरे से कुछ पूछा ही नहीं। आपको देख के हैरान यहाँ मेरे पासपोर्ट करके नहीं पूछा उन्होंने। मेरा पासपोर्ट काफ़ी भर चुका है, क्योंकि पासपोर्ट की वैल्यू पड़ती है। हाँ, अब देखो टैक्सी करा के बाहर जाने की सोच रहा हूँ। अब मैं सिम लूँगा, इसके बाद आप उससे बात करता हूँ बाद में। मैं थाईलैंड एंट्री कर चुका हूँ। ओके, बाय। आपको सारी वीडियो की इन्फॉर्मेशन मैं देता रहूँगा थाईलैंड की। थाईलैंड से मैं एयरपोर्ट से मैंने टैक्सी करा के मैं निकला अपने होटल के लिए। ये मेरे वो थे, मैंने होटल से ही एयरपोर्ट से ही टैक्सी बुक कर ली थी होटल की। तो मैंने कहा चलो, क्योंकि मैं थका काफ़ी हुआ था, मैं पूरी रात सोया नहीं था, इसलिए कि मेरी फ़्लाइट थी जो मलेशिया के होटल था, वहाँ से मेरी एयरपोर्ट पड़ता था मेरे को 2 घंटे का रास्ता। इस चक्कर में मैं 2 घंटे वहाँ लग थे और बाकी इमिग्रेशन लगा के 4 घंटे। इसी करके मैं रात को 3 बजे वहाँ से एयरपोर्ट से निकल गया, होटल से निकल गया एयरपोर्ट मलेशिया। 3:30 बजे निकला और अपना 6 बजे मैं एयरपोर्ट पे था मलेशियन के। उसके बाद मैंने वहाँ भी अपनी नींद पूरी करने की कोशिश की, पर हुई नहीं। फ्लाइट के अंदर सोया था थोड़ा बहुत मैं। अब मैं जा रहा हूँ होटल, फिर देखते हैं, थोड़ी देर सोऊंगा। उसके बाद जब उठूँगा तो मार्केट